के काले पानी, जिंदगी भर तो हमें भेज के काले पानी। आसमां क्या यही बाकी था कसम खाने को, लाके गुर्बत में रखा है हमें तड़पाने को। आसमां क्या यही बाकी था कसम జైల్లో పెట్టి వల్ల అలా చేసేవాళ్ళ जिस घर में हम तैयार थे मर जाने को, जीते जी हमसे छुड़ाया है आशनाने को। जिंदगी भर तो స్వతంత్రంలో మన ఇండియా కంట్రీ కోసం స్వతంత్రంలో పాల్గొన్నారు కదా, వాళ్ళందరినీ అక్కడ కంట్రోల్ చేసి జైల్లో మనం జైలు తీస్తాం కదా, దాంట్లో పెడతాను. कोई माता की उम्मीदों पे न डाले पानी, जिंदगी भर तो हमें भेज के काले पानी, जिंदगी भर तो हमें भेज के काले पानी, जिंदगी भर तो हमें भेज के। సాయి ఇండియా ఫ్లాగ్ ఇటు వచ్చింది మళ్ళీ వస్తుంది. అర్థమైందా? అట్లా నడుచుకుంటూ వెళ్ళేవాళ్ళు చూడు, వాళ్ళు ఎవరు బ్రిటిష్ వాళ్ళు. చూడు ఎట్లా కొడుతున్నారు, ఇటు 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 సాయి అటు అటు చూడు ఇటు ఆ గోడ మీద అట్లా కొడుతున్నారు చూడు. अब भी मौजूद है जुल्मों की निशानी लोगों, दरो दीवार पे लिखी है कहानी। कहाँ से शुरू करूँ रास्ता, आजादी के परवानों की वीरता और त्याग की गाथा। मैं जो एक रूह हूँ, आत्मा, उन तमाम लोगों की जिन्होंने अपने खून पसीने से, अपने बलिदान से, जान की कुर्बानियों से इस मिट्टी के जर्रे जर्रे को आजादी का तीरथ बना दिया। मैं गवाह हूँ उस जुल्म का जो यहाँ आदम के बेटों ने आदम के बेटों को बेरहमी से किया। सदियों से मैं इसी जगह मौजूद हूँ। मेरे सीने में दफन है वो सारी कहानियां जिन्होंने इन हरे भरे खूबसूरत टापुओं को वो खौफनाक नाम दिया, काला। वहीं से शुरू करते, उसी हरियाणा से जो कैद करने वालों के जुल्म और कैदियों के खून पसीने से बेदाग। अंडमान द्वीप समूह का नाम रामायण के प्रतापी वानर देवता अंडमान यानी हनुमान के नाम पर रखा गया। पुराने जमाने से ये कहानी चली आती है कि जब राम ने लंका पर चढ़ाई करने की योजना बनाई थी तो पहले इन्हीं टापुओं से धावा मारने की सोची थी, लेकिन बाद में इरादा बदलकर धनुष टोटी से हमला किया। इतिहास और पुराण में अंडमान द्वीप समूह इसी सिलसिले में याद किया जाता रहा है। उन्हें दूसरी शताब्दी के रोमन भूगोल शास्त्री टॉमी ने इन टापुओं को दुनिया के पहले नक्शे में जगह दी और नाम रखा एग्डिमॉन, एक ग्रीक गॉड एगेमेम्नॉन के नाम पर, जो भाग्य का प्रतीक है। इन टापुओं की तरफ लोगों का आना शुरू हुआ। धर्म प्रचारक, लुटेरे, बागी, मल्ला, किस्मत आजमाने में निकले जहाज, हर तरह के लोग यहाँ आते रहे। 18वीं सदी के अंत में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इन टापुओं पर एक बस्ती कायम करने की कोशिश की और यहाँ लेफ्टिनेंट आर्चिबाल्ड ब्लेयर को भेजा, मगर कोशिश नाकाम रही और
अगले 60-70 बरस तक किसी ने इन टापुओं की सुध नहीं ली। అది దాంట్లో प्राकृतिक खूबसूरती और शांत समुद्र के बीच जिंदगी की खामोश लहरें उठती और बहस उगते सूरज के साथ पक्षी जागते हैं और डूबते सूरज के साथ इन टापुओं पर जिंदगी सुकून से सो जाती है। कि तभी भारत का पहला स्वाधीनता संग्राम यानी 1857 की लड़ाई మొత్తం కవర్ చేద్దాం పెద్దనే भूषण 57 में मंगल पांडे की ललकार। जागो भारत छोड़ो जाओ अपने देश से बाहर। रानी झांसी तात्या टोपे, रानी झांसी तात्या टोपे, नानाजी दिल्ली दरबार। उड़ो उड़ो इंडिया కోసం పోరాడారు కంట్రీ స్వాతంత్రం కోసం ఇండిపెండెన్స్ కోసం సుభాష్ చంద్రబోస్ కూడా అదిగో బ్రిటిష్ వాళ్ళ ఫ్లాగ్, వాళ్ళు బ్రిటిష్ వాళ్ళు మన వాళ్ళ పైన బాంబులు రాళ్ళు ఇస్తారు. ఇటు మనకు బాగా కనిపించింది, అటువైపు వాళ్ళకి ఇటు కనిపించింది అని అట్లా పెట్టారు. అటు చూడు పెద్దగా కనిపిస్తుంది నీట్గా బాంబులు వేసేసి. जल्द ही बगावत की लपटों की तपिश शांत पड़े अंडमान द्वीप समूह पर पड़ने वाली थी। आजादी के मतवालों को सबक सिखाने के लिए फिरंगी सरकार ने 15 जनवरी 1858 को पूरे के पूरे अंडमान द्वीप समूह को एक कैदखाने में बदलने का फैसला किया। His Excellency Governor General ने काउंसिल में फैसला किया मस्जिद बनाई जाए। इसमें शुरू में ऐसे मुजरिम रखे जाएं जिन्हें बगावत और राजद्रोह और इससे ताल्लुक रखने वाले दूसरे अपराधियों के लिए कैद या देश निकालने की सजा दी गई। और इस तरह अंडमान द्वीप समूह की पुरानी खाड़ी का नाम लेफ्टिनेंट आर्चिबाल्ड ब्लेयर के नाम पर ब्लेयर रखकर मुजरिमों की बस्ती आरंभ की गई। 67 क्या नंबर है ना यही है ये दोनों संस्थापन के वीरों के नक्शे कदम पर कुछ ही साल बाद अंडमान की धरती पर पैर रखे महानिया आंदोलन के राजनीति 1860 से 1872 के बीच అయ్యో జైలు మనుషులు ఎట్లా తీసుకెళ్తున్నారు చూడు. జైలు సాయి చూస్తున్నావా అట్లా సర్కిల్ చేసి शेर अली आफरीदी भी ఇంతమంది अंडमान में उस समय उम्र गए
और अंग्रेजों से बदला लेने के लिए मौके की तलाश में था। మళ్ళీ ఇదేంటిది వాళ్ళ చేత అలా పనులు చేపించే వాళ్ళంట. तुम इस भीड़ भाड़ में कैसे? ओए, हम सुना है फिरंगी का नाच साहब इधर आता है, हम भी देखने आया है जुल्म करने वाले के सरदार कैसा दिखता है। బ్రిటిష్ వాళ్ళు అట్లానే చేసేది, వాళ్ళని అట్లానే చేపిస్తున్నారు. अरे देखो देखो आ गए लाट साहब. మన ఇండియా వాళ్ళు కరువు ఇది చెప్తున్నా. मिस्टर बेल, నానా मैं सोचता हूँ నానా మన ఇండియా कि इस खूबसूरती के बीच रहने के ఇప్పుడు వాళ్ళు लिए బ్రిటిష్ వాళ్ళు వచ్చారు చూడు. prisoner होना भी मैं एक्सेप्ट कर लेता. Yes, indeed. Just look how beautiful this place is. ये prisoner लोग इस खूबसूरती को नहीं देते, वरना इस टापू को prison नहीं स्वर्ग समझते. यस सर, आप ठीक कहते हैं. इधर आइए प्लीज. हम तुमको खत्म कर देगा फिरंगी जालिम. क्योंकि साजिशों से रहमानी जुलूम हम पर అదిగో సాయి మన వాళ్ళు शेर अली है सदा याफ्ता कैदी. सदा में गैर पाकर नाई की दुकान चलाता है. जैसा कि होना था, शेर अली को फांसी हो गई. చంపేశారు, చూపించారు, చంపేశారు. शायद इसी घटना का असर था कि ब्रिटिश सरकार ने कैदियों के साथ और भी कड़ाई बरतने के बारे में गंभीरता से सोचना అని शुरू పేరు ఏం పేరు? नतीजे के तौर पर सन 1896 में पोर्ट ब्लेयर की खौफनाक सेलुलर जेल का काम चीफ कमिश्नर कैबिनेट और इंजीनियर मैकविन की निगरानी में शुरू हुआ. షర్ట్ ఉంది చూడు. यूरेंस मक्विन, आपकी जांच पूरी हो गई? यस सर, నేను हमने బయట पूरा टापू का मुआयना कर लिया है. ఆయన ముఖం तो आपके हिसाब से जेल कहाँ बनेगी? मेरा राय में जेल इसी जगह बने तो अच्छा रहेगा सर. पहाड़ी पर यस सर, हम इस पहाड़ी को ईस्ट की तरफ ऊपर से काट कर समुद्र से 60 फीट की ऊंचाई पर मैदान बना देगा. इससे दो फायदा होगा. जेल के लिए जगह निकलेगा और पहाड़ी खाद में से जो मिट्टी निकलेगा उससे हम नीचे का दलदल को भरकर ऑफिसर्स के लिए टेनिस एंड क्रिकेट खेलने का मैदान, इवन जिमखाना क्लब भी बना सकता है सर. तय हुआ कि 5 लाख रुपए की लागत से पोर्ट ब्लेयर की इस पहाड़ी पर जेल बनेगी. फॉरेन कारीगरों के अलावा 600 कैदियों అలా को काम करना వాళ్ళ होगा. చేత అలా పనులు చేపించేవాళ్ళు. इस जेल में एक वक्त में 700 कैदियों को बंद रखा जा सकता था. योजना के अनुसार जेल के बीचों बीच एक मीनार बनाई जाती थी जिसकी 7 दिशाओं में 7 खंड किसी सितारे की भुजाओं की तरह అదిగో సాయి निकले. చూడు. हर खंड में 3 అదిగో मंजिलें ఇటు बनाई వచ్చింది చూడు. जाती ఇటు చూడు. और 7 खंड में कुल मिलाकर 698 कोठरियों का निर्माण होगा. అదిగో ట్రైన్. ఆ ట్రైన్ ईंटों की ढुलाई के लिए ट्रेन की 5 ट्रेन मन वाले तैयार बिछाई गई. इमारत बनाने के लिए ढेर सारे सामान बर्मा से मंगवाए गए. जेल को बनाने में कोई 3 करोड़ ईंटें इस्तेमाल की गई. इंसानी खून पसीने की तो कोई गिनती ही नहीं. सुबह दोपहर शाम रात घोड़े चलते रहे और काम होता रहा. दीवारें उठनी शुरू हो गई. आखिरकार 10 साल बाद 1906 में ये विशालकाय जेल तैयार हुआ और यहीं से अंडमान के इतिहास का सबसे काला दौर शुरू हुआ. మళ్ళీ కాలవడి మనం ఇండియా వాళ్ళే. हाँ, सच कहते हो. आज भी उस दौर को याद करके झुरझुरी सी हो जाती है. मैं
पुराना पीपल का पेड़ जेल खाना बनने के इस लंबे अरसे में हर रोज अपनी जान की खैर मनाता रहा, क्योंकि इस पहाड़ी पर उगे हुए घने जंगल साफ करने के दौरान बहुत से लोग थे जिनका ख्याल था कि मुझे भी और पेड़ों की तरह काट गिराया जाना चाहिए, लेकिन मैं बच निकला। मेरी किस्मत में शायद खड़ा रहकर इस जेल में होने वाली यातनाएं देखना लिखा था। हर एक कैदी जेल के फाटक के भीतर आकर मेरी डालियों के नीचे से ही निकला है। जैसे जैसे अंग्रेजी शासन के खिलाफ आजादी की मांग तेज हुई, ब्रिटिश सरकार ने सेलुलर जेल के फाटक छोटी बड़ी बात के लिए खोलने शुरू कर दिए। किसी ने पर्चा निकाला तो किसी ने लिखा तो पहुंचे। लेकिन जब आजादी की लौ दिल में जल रही हो तो लोगों को कब तक रोका जा सकता है? 20वीं सदी शुरू होते होते फिरंगी सरकार के खिलाफ जंग में तेजी आ गई। अलीपुर षड्यंत्र कांड, चरगांव डकैती कांड, काकोरी कांड, लाहौरी बम कांड, मुगला विद्रोह, नासिक षड्यंत्र, कितने मामले गिनवाए, ये सूची लंबी है। लिहाजा एक नए किस्म के अभियुक्तों ने अंडमान की सेलुलर जेल में कदम रखा। ये नई किस्म थी क्रांतिकारियों। क्या शानदार लोग थे, मस्ती में झूमते, गीत गाते जेल में कदम रख रहे थे, मानो जेल नहीं लौट जा रहे हो। आजादी के ये परवाने देश के कोने कोने से आए थे। सोहन सिंह भगना हाजिर, मोतीलाल वर्मा हाजिर, पंडित परमानंद शास्त्री, बटुकेश्वर दत्त हाजिर, सचेंद्र नाथ सान्याल हाजिर, उल्लासकर दत्त हाजिर, पृथ्वी सिंह आजाद हाजिर। हर आदमी के दिल में स्वाधीनता की लौ जल रही थी। इस जोत को बुझाने का काम ब्रिटिश सरकार ने जिस अफसर को सौंपा वो था सेलुलर जेल का जेलर ब्रिटिश वाले। जी हुजूर, जी हुजूर। नया कैदी लोग आया? जी सरकार, सभी लाइन से खड़े हैं। ठीक है, सुनो, इनसे कह दो कि इस जगह पर हम शेर को पालतू बनाना है। तुम जेल का दीवार देखता है, जानता है इसको इतना नीचे क्यों बनाया? इधर से कोई भागने को नहीं सकता। यह सब तरफ 1000 माइल्स तक पानी है और ऊपर खुदा है, और तुम हमको देखता? हम इधर का खुदा है। डेविड बेरी, इस तरह कैदियों से ठस भरी जेल की गंदी लंबी बदबूदार हवा में कैदियों का बनने की लक्ष्य होता है। बेड़ियों की आवाज, वालों की गालियां और मार खाते कैदियों की चीख पुकार से गूंजते कोठरियों का दम कड़े से कड़े इंसान को तोड़ने के लिए काफी है। लेकिन इन कोठरियों में ऐसे बंदी किया है जिन्हें ये माहौल हताश करने की बजाय जुल्म का मुकाबला करने की प्रेरणा देता। वीर विनायक दामोदर सावरकर, ये नाम
ऐसे ही मंदिरों में बड़े सम्मान के साथ लिया जाता है। जयोस्तुते ते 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 विनायक दामोदर सावंत जयोस्तुते ते जयोस्तुते ते जयोस्तुते ते जयोस्तुते ते ఆనందం తప్పలేదా నేను ఫ్రెండ్ వాషన్ వేసుకున్నాను ఆయన సుభాష్ చంద్రబోస్ बेड़ियों में जकड़े वीर सावरकर जब सेल्यूलर जेल के अहाते में दाखिल हुए तो उनकी जंजीरों से जुड़े लोहे के पट्टे पर उनकी जेल की मियाद खुदी हुई थी 50 बरस। 24 दिसंबर 1910 से 30 दिसंबर 1960 तक। विल सावरकर, तुमको 2 बार का उम्र कैद का सजा मिला है। 50 years ఉంటుంది 50 बरस बाद सरकार तुमको छोड़ देगा। मिस्टर बेरी, तुम्हें विश्वास है कि तुम और तुम्हारी सरकार 50 बरस तक रह पाएंगे? सावरकर को इस बात में रत्ती भर भी शक नहीं था कि आजादी की जो लपटें हिंदुस्तान के मन में धड़क रही हैं, ఎవరి పల్ల उन्हें अंग्रेज अब बुझा नहीं सके और जल्द ही उन्हें जान होगा। అదో బ్రిటిష్ వాళ్ళ ముఖం इसी प्रबल विश्वास के बल पर सावरकर 10 बरस लंबा अरसा सेलुलर जेल की एक ही कोठरी में रह सके। उन्हें बहुत ही खतरनाक कैदी करार देते हुए इतने कड़े पहरे में रखा गया कि उनके भाई गणेश को 2 बरस तक पता भी नहीं चला कि वीर सावरकर उनके ही नक्शे कदम पर चलते हुए सेलुलर जेल आ पहुंचे, जहां बरसों की तकलीफ है, जेलर के जुल्म है, कड़ी मेहनत और नितांत अकेलापन है, जहां जिंदगी 13 फुट लंबी और 7 फुट चौड़ी कोठरी में सिमट कर रह करती है। ये कैसा रद्दी खाना है? चावल में कंकड़, सब्जी में रेत है, दाल में कीड़े। పురుగులను మాత్రం వాటిస్తారు खाना क्या है? घास फूस है। बर्तन भी देखो कैसे टूटे फूटे, जंग से लाल और तेल से जुड़े हुए। सबसे ज्यादा कमी तो पानी की है। आज सुबह जब मैंने पानी मांगा, जमादार बोला दिन में 2 बार मिलेगा बस। अरे पीने लायक होता तो बात करें। इतनी बात मारता है कि नाक बंद करके पीना पड़ता है। इस खाने को कैसे खा सकते हैं? कैदियों को गाली देना या पीटना मामूली बात थी, चाहे वो खा रहे हों या काम कर रहे हों। और काम न सिर्फ मुश्किल था बल्कि उसका कोटा भी तय था। साथ में से 4 खंडों की कोठरियों में तेल निकालने के उपकरण लगे थे। ఇంత లావు ఏంటంట అదిగో చూడటు చూడు సాయి ఏంటిది మళ్ళీ इंदुभूषण, सुधीर, हेमचंद, సాయిరామాయణ तुम लोग इधर चलो। మడవడ के बोरे उठाओ। ఆయన పేరేం పేరు हर बोरे में है 25 सेब नारियल। इन्हें पहुंचाओ 3री मंजिल पर। शाम ఓహో तक గ్రీన్ हर పీస్ आदमी కాలువ को 30 पाउंड तेल निकालना है। समझे? చేస్తేనే ఇట్లా పట్టేది हम इतना तेल कैसे निकालेंगे? वो मशीनें तो हाथ से चलानी पड़ती हैं। जबान मत दबाओ बदमाश। जो हाथ बम पिस्तौल चलाते हैं वो मशीन नहीं चला सकते। चलो
जल्दी करो, भाग कर जाओ, काम करो। मेरा बात ध्यान से सुनो। जी हुजूर। जो आदमी काम नहीं करे उसको ब्रेक लगाओ, समझा? जी। सजा दो।